Assalamu alaikum everyone. Let me show you कि I'm standing over here in at the main building DPS Girls Wing Township और यहाँ पे हमारा कैंप लगा हुआ है, फ्लड रिलीफ कैंप, जो कि पेरेंट्स और बच्चे जो हैं बहुत जनरसी हमारे यहाँ पे डोनेशंस कर रहे हैं. लेट मी शो यू व्हाट्स गोइंग ऑन हियर. लेट मी शो यू द पोस्टर डिवीजन पब्लिक स्कूल एंड इंटर कॉलेज. आपको मैं कैंप की भी दिखाती हूँ. कैंप का लगा हुआ हमारा, ये हमारा हेड मिस्ट्रेस ऑफिस की तरफ जब से जाएँ तो नर्सरी केजी विंग की साइड पे यू कैन सी. लेट मी शो यू. ये हमारा कैंप है और बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे इकट्ठी हो चुकी हैं जो कि फ्लड रिलीफ के लिए जाएंगी इंशाल्लाह.